हेलो बच्चों, टाइपिंग कर रहे हैं ना आप लोग। टाइपिंग करते रहिएगा। पर डे प्रैक्टिस नहीं करेगा टाइपिंग में प्रॉब्लम होगा। ये बात हम आप लोगों को बराबर बताते रहते हैं। तो बच्चों लोग, आज हम आप लोग को कीबोर्ड के बारे में थोड़ा सा जानकारी देंगे, क्योंकि बहुत सारे बच्चों को पता ही नहीं होता है कौन की का क्या फंक्शन है। तो आप लोग देख रहे होंगे कितना सारा कीबोर्ड रखा हुआ है, 2-3 तरह का। टाइपिंग तो आप किसी पे भी कर सकते हैं, तीनों पे भी हो सकता है, टाइपिंग तीनों से हो सकता है। लेकिन इस टाइप का कीबोर्ड टाइपिंग के लिए परफेक्ट है। देख रहे होंगे आप लोग, दिख रहा है ना। कंपनी भी देख लीजिए, टीवीएस का है इधर, है ना। ये देखिए आपका लॉजिटेक हो गया, और ये आपका डेल हो गया, है ना। डेल है, और इस की को फ्लैट की बोलते हैं। फ्लैट कीबोर्ड जो आपको टाइपिंग करने में इसमें परेशानी हो सकता है, प्रॉब्लम हो सकता है, दिक्कत हो सकता है। तो टाइपिंग के लिए जनरल कीबोर्ड, है ना, इस टाइप का ठीक रहेगा। कीबोर्ड में टोटल कितना बटन होता है, बहुत सारे बच्चे को पता नहीं होगा। आज हम बताते हैं कीबोर्ड में कितना बटन होता है, कौन सा बटन का क्या फंक्शन है। सिर्फ टाइपिंग संबंधित बताएंगे, ठीक है। ध्यान से समझने की कोशिश करिएगा, है ना। तो सबसे पहले हम बताते हैं आपको कीबोर्ड में 104 बटन होता है। कितना बटन होता है? 104, 104। समझ गया ना। एक बार और बता देते हैं। ये फ्लैट है, आप देखे होंगे लैपटॉप, जस्ट लाइक लैपटॉप की तरह ये फ्लैट, जिस तरह से लैपटॉप में रहता है कि देखोगे कैसे भरा भरा है, देख रहे हैं, कहीं गैपिंग नहीं है, एकदम लग रहा है जस्ट लाइक लैपटॉप है। इस टाइप के की में आपको कीबोर्ड में आपको परेशानी होगा टाइपिंग करने में। पूरे अच्छे से बारीकी से देख लीजिए, है ना। इसलिए कोशिश करिएगा फ्लैट कीबोर्ड पर टाइपिंग नहीं करें। लेकिन एक बात और करना चाहेंगे, प्रैक्टिस के लिए अगर आप लोग लेना चाहें तो ले सकते हैं, क्योंकि एग्जाम में किस टाइप का कीबोर्ड दे देगा इसमें हम कुछ कह नहीं सकते हैं, और आपको भी पता नहीं होगा। कभी कुछ कंपनी का रहता है, कभी कोई कंपनी का रहता है, तो इससे टाइपिंग पे कोई फर्क नहीं पड़ता है। अगर आप बढ़िया टाइपिस्ट हैं, 40-45 स्पीड है, तो टाइपिंग का कोई भी एग्जाम, चाहे किसी भी विभाग का हो, बिल्कुल आसानी से निकालिएगा। लेकिन कम से कम आपका 40 स्पीड होना चाहिए। फ्लैट कीबोर्ड इसलिए रखना चाहिए कि प्रैक्टिस के लिए रख सकते हैं। अगर 500 रुपये 1000 रुपये अगर आप फंसा के रखना चाहते हैं
तो ये नुकसान नहीं दे सकता है, फायदा ही देगा। ऐसे तो आप 200, 250, 300 का कीबोर्ड से टाइपिंग कर सकते हैं। टाइपिंग के लिए कभी भी बड़ा गोटी का कीबोर्ड नहीं प्रयोग करेंगे, इससे भी बड़ा गोटी आता है ना, ये तो देख रहे हैं ना, इससे भी बड़ा आता है, तो इसको यूज नहीं करिएगा। फालतू पैसा बर्बाद करने से कोई फायदा नहीं है। सस्ते सुविधा कीबोर्ड से काम चलाइए, किसी पे भी कर सकते हैं, ठीक है। तो समझ लीजिए, टाइपिंग करने के लिए कीबोर्ड पे हाथ किस तरह से रखना चाहिए वो देख लीजिए आप लोग। कभी भी टाइपिंग करने के लिए इस तरह से हाथ को हमेशा इस पोजीशन में रखेंगे, हमेशा हल्का सा ऐसे होना चाहिए, हमेशा सीधा तरह से नहीं रखेंगे। और ये देखिए, ये चीज और देख लीजिए, टाइपिंग में ये बहुत बड़ा मायने रखता है ना। क्या दिखा रहे हैं, समझ गए होंगे, नाखून है ना। नाखून कभी भी बड़ा नहीं होना चाहिए, टाइपिंग में परेशानी होगा, टाइपिंग ढंग से नहीं कर सकते हैं, ढंग से आप हाथ को नहीं रख सकते हैं कीबोर्ड पर, उंगली को ढंग से नहीं रख सकते हैं, है ना। हमेशा अगर देखते हैं किन्हीं बच्चों का हाथ उठाने में बहुत प्रॉब्लम होता है, बहुत सारा परेशानी आता है उसके साथ, वैसे बच्चे क्या करेंगे, हाथ को इस तरह से हवा में झूलते हुए रखेंगे, ठीक है ना। हाँ, ध्यान से समझिएगा, अनंत मालूम है वीडियो चला दिए, ध्यान उधर है, इधर उधर देख रहे हैं, नहीं समझ पाइएगा। इसलिए एक बार और देख लीजिए, नाखून जरा सा भी नहीं होना चाहिए टाइपिंग के लिए। टाइपिंग का एक तरह से कहिए तो दुश्मन है नाखून, क्योंकि मारेंगे हाथ फिसल जाएगा, गलती ज़्यादा होगा। क्योंकि अगर जरा सा भी नाखून बड़ा रहेगा, यहाँ मार रहे हैं, ये इस पे टच हो जाएगा, गलती हो जाएगा। तो इस चीज़ का ख्याल रखिएगा, है ना। समझ रहे हैं आप लोग। चलिए, ये तो हो गया, हाथ किस तरह से रखते हैं ये समझ लिए, नाखून नहीं होना चाहिए ये समझ लीजिए। कीबोर्ड में बटन कितना होता है शायद आप लोग को पता लौट के आते होगा या नहीं भी हो सकता है। परसेंटेज बच्चों से हम जब भी पूछ देते हैं तो बोलता है सर नई जानकारी है ना। तो कीबोर्ड में 104 बटन होता है, गिन लीजिएगा, देख लीजिएगा। अब ऐसा नहीं है कि 104 बटन, 104 से कम नहीं होगा, लेकिन हाँ 104 से ज्यादा हो सकता है, ये हम दावे के साथ कह सकते हैं, है ना। हालांकि उस फंक्शन के बारे में हमको जानकारी नहीं है, झूठा जानकारी तो नहीं देंगे। जैसे देख लीजिए, ये डेल का कीबोर्ड में भविष्य में कभी पता करके इसकी जानकारी हम देंगे आपको। FN बटन है, देख रहे हैं ना, दिख रहा है ना आपको। हाँ, FN बटन है ना। इसकी जानकारी हम पता करके बताएंगे आपको, फिलहाल तो हम भी नहीं जानते हैं, ठीक है। अब आइए, तो देख रहे हैं आप लोग, 3 कीबोर्ड से आप लोग को हम बता रहे हैं, है ना। लेकिन टाइपिंग करने के लिए देखिए, इस टाइप के, ये देखो, ये जो ये है ना हल्का हल्का ये गैप, इस टाइप के कीबोर्ड लेंगे टाइपिंग करने के लिए। ये फ्लैट कीबोर्ड आपको बहुत नुकसान देगा, है ना। अभी खास करके स्टार्टिंग में स्पीड में है, आपके पास स्पीड है,
तो रखिएगा प्रैक्टिस करने के लिए, कोई दिक्कत नहीं है। प्रैक्टिस आप जितने तरह के कीबोर्ड पर करेंगे, है ना, उतने बढ़िया। पहले भी बहुत सारा वीडियो मेरा डाला हुआ है, बहुत सारा में बताया हुआ है कि जब किसी भी तरह का एग्जाम देने जाते हैं, कोई भी विभाग का टाइपिंग देने के लिए जाते हैं आप, तो 2 महीना पहले बताए होंगे आप लोगों को कि इंस्टीट्यूट ज्वाइन करिएगा। वो किस लिए? क्योंकि एक कीबोर्ड पे काम करते करते, टाइपिंग करते करते आपका उस कीबोर्ड पे हाथ बैठ जाता है, समझ गया ना। तो होता क्या है, जैसे कीबोर्ड आप चेंज करते हैं आपका स्पीड में अंतर आ जाता है, एकदम गारंटी अंतर आएगा। इस चीज़ को एकदम नोट कर लीजिए। इसीलिए एग्ज़ाम के समय 1 से 2 महीना आप कोई भी कोचिंग पकड़िए, कोई भी इंस्टीट्यूट जाइए, है ना। अब बाकी समय आप घर पे करिए, कोई दिक्कत नहीं है, घर से टाइपिंग कर सकते हैं आप। ये हम बहुत बार बता चुके हैं। तो आपको हम टाइपिंग के बारे में आज नॉलेज नहीं दे रहे हैं, कीबोर्ड के बारे में नॉलेज दे रहे हैं, ताकि कीबोर्ड का नॉलेज रहेगा तो टाइपिंग और बढ़िया से होगा। और जानकारी, ज्ञान लेना कोई गुनाह नहीं है। ज्ञान आप किसी चीज़ में हो, डीपली नॉलेज होना चाहिए, पूरा नॉलेज होना चाहिए, है ना। फिर माउस के बारे में भी बताएंगे। बहुत सारे बच्चों को माउस पे जैसे पहला बार ज्वाइन करते हैं, पहला दिन ज्वाइन करते हैं, तो माउस ही पकड़ना नहीं आता है। तो कोई भी चीज़ नया नया करने से तो आदमी सीखता ही है ना। समय जो लग जाए। हाथ रखने के लिए बताए अभी आप लोग को, नाखून के बारे में बताए, है ना। अब देखिए, बीच वाला रो को क्या बोलते हैं? होम रो बोलते हैं। बीच वाला रो को होम रो बोलते हैं, क्योंकि हाथ इसी तरह से रहना है। हाथ कहीं भी रखिए, टाइपिंग करके आपको यहाँ वापस आ जाना है। कुछ भी टाइपिंग करिए जैसे ऐसे, है ना, उसके बाद देखिए आ जाना है वापस आपको। अब टाइपिंग करते करते मान लिए कुछ फाइल एक्स्ट्रा खुल जाता है। जैसे में कभी कभी देखे होंगे आप कि टाइपिंग कर रहे हैं, टाइपिंग करते करते कुछ एक्स्ट्रा खुल जाता है, तो कौन सा बटन का प्रयोग करेंगे? तो एस्केप बटन का प्रयोग करेंगे। किसका? एस्केप। देख लीजिए, है ना, ये एस्केप बटन का, ठीक है। तो अभी थे हम होम रो पे। बीच वाला रो को होम रो बोलते हैं। हाथ इस तरह से रखेंगे, कभी भी, है ना, हल्का सा टेढ़ा करके ऐसे इस पोर्शन में, ठीक है, समझ गए। अब आते हैं अपर रो। इस रो को अपर रो बोलते हैं। क्या बोलते हैं? अपर रो। तो आपका होम रो हो गया, ये ऊपर वाला रो अपर रो हो गया। अब आते हैं नीचे वाला रो में, है ना। तो नीचे मतलब तो नीचे रो बोल ही रहे हैं, लेकिन इसको डाउन रो भी बोल सकते हैं, बॉटम रो भी बोल सकते हैं, है ना। तो ये हो गया आपका डाउन रो या बॉटम रो, कुछ भी बोल सकते हैं। अब आ जाइए, ये देखिए, इस रो को क्या बोलते हैं? नंबर्स रो। इस रो को क्या बोलते हैं? नंबर्स रो। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0, है ना, 10। ये हो गया आपका नंबर्स रो। अब आ जाइए, यह देखिए, ये नंपैड, ये चीज़ को नंपैड बोलते हैं। ये आपका जरूरत पड़ेगा टाइपिंग में, है ना। जो टाइपिंग से संबंधित, टाइपिंग से रिलेटेड जो है, उसी के बारे में हम बता रहे हैं आपको। देखिए, एक बत्ती जल रहा होगा आपका, है ना। ये देखिए, यहाँ लिखा हुआ है नमलॉक। नमलॉक, इसको ऐसे कर देंगे तो ये बंद हो जाएगा। और जब ये बत्ती बंद हो जाएगा, ये लाइट बंद हो जाएगा, ये देख रहे हैं लाइट, ये लाइट बंद हो जाएगा तो क्या होगा? ये फंक्शन आपका काम करना बंद कर देगा।
यानी ये नंबर टाइप नहीं करेगा। आप देख रहे होंगे टाइप नहीं ना हो रहा है। देखिए नंबर मारते हैं तो कर्सर इधर उधर आता है, इसलिए सबसे पहले बैठिए टाइपिंग के लिए तो इसको बत्ती को ऑन कर लेंगे। एक बार इसको प्रेस कर देंगे हल्का सा, ये देखिए बत्ती जल गया। अब देखिए आपका नंबर काम करेगा। देखिए काम कर रहा है ना, हाँ ठीक है। ये आपका नंबर शो हो गया। नंबर शो में देखिए स्लैश भी है, हाइफन भी है, प्लस भी ले सकते हैं, प्लस का निशान है, प्लस का जरूरत पड़ता है कभी कभी, प्लस भी यहाँ से ले सकते हैं। ये देखिए डॉट, इसको डॉट बोलिए, फुल स्टॉप बोलिए, है ना, दोनों चीज बोल सकते हैं, कुछ भी नहीं। डॉट की जगह डॉट बोलिए, फुल स्टॉप की जगह फुल स्टॉप बोलिए। बहुत सारे बच्चे क्या करते हैं, टाइपिंग तो करते हैं ठीक, जब फुल स्टॉप के बारे टाइपिंग करते करते कहीं डॉट आ गया, फुल स्टॉप देने के बारे आएगा तो यहाँ से छोड़ के यहाँ छोड़ के यहाँ आके करेंगे। नहीं, यहाँ से भी आप कर सकते हैं। हाइफन देखिए, इस हाइफन का भी जरूरत पड़ता है ना, टाइपिंग करते करते इसका भी जरूरत पड़ता है। वो आपका यहाँ भी है ना, इस जगह से भी आप कर सकते हैं डायरेक्ट नंबर मारते मारते, ये बीच में यहाँ से भी इसको कर सकते हैं। तो ये आपका नंबर रो हो गया है। ये आपको टाइपिंग में जरूरत पड़ेगा इस रो का, ठीक है, समझ गए। अब आइए इधर, टाइपिंग में टैब बटन का प्रयोग नहीं करेंगे आप लोग। टैब बटन का यूज टाइपिंग में नहीं करेंगे, है ना। तो क्या करेंगे, 5 स्पेस लेंगे, 1 2 3 4 5। एक्सरसाइज वाला वीडियो में बताया हुआ है। अगर आप लोग एक्सरसाइज में हैं, कुछ बच्चे लोग अगर एक्सरसाइज में चल गए हैं तो देख लेंगे। टैब यूज नहीं करना है, टैब की जगह 1 2 3 4 5 स्पेस यूज करना है। जो बच्चे अभी जुड़े हैं, नए नए जुड़े हैं, कीबोर्ड को अच्छी तरह से समझ लीजिएगा। कीबोर्ड समझना बहुत ज़रूरी है ना। अब आता है कैप्स लॉक। कैप्स लॉक का क्या फंक्शन है, कैप्स लॉक का फंक्शन है कि मान लिया आप कोई इसी तरह का टाइपिंग कर रहे हैं, है ना, कोई तरह का टाइपिंग कर रहे हैं। टाइपिंग करते करते कभी क्या होता है कि इस बटन दब गया, ये बटन दब गया, तो ये बटन दब जाएगा तो क्या हो जाएगा, सारा लेटर कैपिटल दिखाने लगेगा। क्या लिखाएगा, सारा बटन सारा लेटर कैपिटल लिखाएगा। देख रहे हैं ना, सब कैपिटल लिखाने लगेगा टोटल, देख रहे हैं, सब बड़ा बड़ा लेटर हो जाएगा। तो इस चीज़ का ध्यान रखेंगे, है ना। बीच बीच में स्क्रीन पर नजर रखिएगा, ऐसे टाइपिंग करते समय स्क्रीन को देखना नहीं चाहिए, है ना। ये बहुत बड़ा प्लस पॉइंट है, टाइपिंग करते करते स्क्रीन को नहीं देखना चाहिए। अगर इस तरह से अगर हो जाता है तो क्या करेंगे, देख लीजिएगा। कैसे पता चलेगा कि हाँ क्या करेंगे, तो देखिए कैप्स लॉक का एक बटन है, बत्ती है, ये जल जाएगा। तो फिर क्या करेंगे, इसको बंद करने के लिए दोबारा इसी बटन को एक बार प्रेस करके इस तरह से कर देंगे। ये देखिए बंद हो गया ना। चलिए अब आते हैं शिफ्ट बटन पे। शिफ्ट का क्या काम है, शिफ्ट कितना होता है, तो शिफ्ट का बटन 2 होता है, 2, एक लेफ्ट साइड में और एक होता है राइट साइड में। लेफ्ट राइट का फंक्शन क्या है वो भी बताएंगे। देखिए घड़ी से दिक्कत हो रहा है बताने में, पहले भी हम बता चुके हैं आप लोग को। टाइपिंग करते करते घड़ी हो, काड़ा हो, बाला हो, है ना। वैसे तो अंगूठी भी नहीं होना चाहिए, लेकिन अगर अंगूठी हल्का फुल्का पहने हुए हैं तो काम चल जाएगा। लेकिन इस तरह का काड़ा क्या होगा, टाइपिंग करिएगा तो ये पटकाएगा आपका, है ना, तो चोट भी लग सकता है इससे, तो थोड़ा सा ध्यान देंगे। शिफ्ट का प्रयोग कब करना है, कोई भी कैपिटल लेटर यूज करने के लिए, जैसे मान ली कोई भी पहला कैपिटल लेटर यूज करना है, जैसे राम है ना, राम लिखना है, तो क्या करेंगे, आर किस हैंड में है, इसमें
देख रहे हैं ना, आर किसमें है ये, तो कौन सा शिफ्ट का प्रयोग करेंगे, राइट शिफ्ट का प्रयोग करेंगे। कैसे, इस तरह से देखिए, शिफ्ट बहुत सारे बच्चे क्या करते हैं ना, शिफ्ट को खड़ा प्रेस करते हैं इस तरह से प्रेस नहीं करिएगा, कभी भी शिफ्ट का प्रयोग इस तरह से करिएगा, है ना, बताए हैं बिल्कुल स्पेशल, देख लीजिएगा, इससे पहले वाला वीडियो में डाला हुआ है वीडियो। जो बच्चे लोग नए जुड़े हैं कृपया करके स्टेप बाय स्टेप आएंगे, जहाँ तहाँ से टाइपिंग नहीं करेंगे, टाइपिंग इतना आसान नहीं है ना, बार बार बोलते हैं, बराबर बोलते हैं कि टाइपिंग का प्रैक्टिस नित्य प्रतिदिन जब तक नहीं करिएगा, टाइपिंग में आपका टाइपिंग फंसते रहेगा, ध्यान दीजिए किसी का, समझ रहे हैं ना। कोई भी लेटर अगर पहला कैपिटल यूज करना है तो राइट शिफ्ट का प्रयोग करेंगे, शिफ्ट को इस तरह से प्रयोग करेंगे, है ना, ऐसे रखेंगे ले जाके सीधा, है ना, इस तरह से खींचा नहीं करिएगा, खींचा खींची डायरेक्ट। इसी प्रकार से अब मान ली लिखना है मोहन, तो मोहन, तो एम किस में है, राइट हैंड में, तो कौन सा शिफ्ट का प्रयोग करेंगे, लेफ्ट, वो भी इसी तरह से, है ना, देख लीजिए उंगली कैसे, ऐसे बिल्कुल। एग्जाम में गए, शिफ्ट बटन खराब मिल गया, है ना, परेशान है, नहीं परेशान होइएगा, ऐसे सिर्फ ये इस पोजीशन को बस कर देना है आपको, उंगली को ऐसे उठा के, ऐसे थोड़ा सा प्रैक्टिस करना पड़ेगा विशेष करके, है ना। हाँ, समझ गए, ये मोहन ऐसे दाबे, ये छोड़ दिए, MOHAN, ठीक है, ये देख लीजिए, है ना, देख रहे हैं ना। इसी तरह से देख लीजिए, राम लिख के बता देते हैं, राम, है ना, RM, तो R लेफ्ट में आता है ना, तो इस शिफ्ट का प्रयोग करेंगे ऐसे, है ना, ये देखिए, ये आपका शिफ्ट बटन हो गया। अब आ जाइए कंट्रोल, कंट्रोल भी दो होता है, देखिए, एक इधर एक इधर। कंट्रोल बटन का क्या काम है, कंट्रोल बटन का काम है किसी चीज को मान ली सिलेक्ट करना, जैसे अब जैसे ये है, अब इसको पूरे को हमको एक बार सिलेक्ट करना है, क्या करिएगा, कंट्रोल, ये देखिए, कंट्रोल को प्रेस करके रखेंगे A, है ना, ये देखिए पूरे के पूरे सिलेक्ट हो गया है, देख रहे हैं ना। हाँ, ये कंट्रोल बटन का ये काम है, पूरे के पूरे सिलेक्ट कर लेना, है ना, ठीक है। एक बार और देखिए, कंट्रोल को हल्का सा प्रेस करके रखेंगे, कब तक, जब तक इसको प्रेस नहीं कर देते हैं, ये लीजिए, है ना, पूरा का पूरा। ये आपका कंट्रोल का बटन भी समझ गए। ये आपका हो गया विंडो बटन। विंडो बटन का क्या फंक्शन है, तो मान लिया कोई तरह के आप आए काम करने के लिए या टाइपिंग करने के लिए, आपको खोलना है, नोटपैड खोलना है, MS ऑफिस खोलना है, या कोई भी तरह का फाइल खोलना है, तो क्या करेंगे, विंडो प्रेस करेंगे, ये देखिए आपका ये आइकन खुल गया, है ना। अब देखिए जैसे नोटपैड खोलना है, ये खुल गया, इसको क्लिक करेंगे, नोटपैड खुल जाएगा, देख रहे हैं ना, नोटपैड खुल गया, ठीक है। अभी बता रहे थे एस्केप के बारे में, है ना। अब जैसे मान ली, देखिए विंडो प्रेस किए, ये खुल गया, अब इसको हमको हटाना है ना, तो क्या करेंगे, एस्केप, ये एस्केप बटन का प्रयोग करेंगे, ऑटोमेटिक, ये देखिए हट गया, ठीक है। विंडो बटन भी दो होता है, देख रहे हैं ना, विंडो का भी दो बटन होता है, ये देख लीजिए। अल्ट भी दो होता है, ये दोनों अल्ट का काम है, अल्ट का भी काम है, ठीक है ना, समझ गए होंगे। हिंदी टाइपिंग में अल्ट का जरूरत पड़ेगा, कोई तरह के कोडिंग मारने के लिए आपका अल्ट बटन का प्रयोग करना पड़ेगा। कैसे बता देते हैं, एक बार देख लीजिए। अब कोई भी तरह के कोड यूज करना है, कोई भी तरह के कोड यूज करना है। अब जैसे देखिए ऊन, मान ली ऊन लिखना है ना, ऊन में देखिए पुच्छी वाला वो लगता है, देख रहे हैं ना, ये
ये है ना पुच्छी वाला वो किस तरह से लिखाएगा, ये कोड से लिखाएगा। अभी हम हिंदी टाइपिंग का वीडियो डाल रहे हैं लेकिन अभी वहां तक पहुंचे नहीं हैं। ये सिर्फ अल्ट का बताने के लिए हम ये प्रयोग करके बता रहे हैं। जैसे अब जैसे अल्ट 0197 देखिए ऑटोमेटिक आ गया वो, है ना। देखिए क्या किए, अल्ट को प्रेस करके रखना है तब तक, अल्ट को प्रेस करके रखना तब तक जब तक कोड का यूज नहीं कर लेते हैं। ठीक है, अल्ट भी समझ गए होंगे। अब आते हैं स्पेस बार। ये स्पेस बार का आपको टाइपिंग करते करते ये स्पेस का ये अंगूठा से प्रयोग करेंगे स्पेस बार का, समझ रहे हैं ना। हाँ ये है ना, ठीक है। और शिफ्ट आपको बहुत सारा, जैसे मान लिया आप देख रहे हैं नंबर रो में कोई तरह का सिंबल मारना है ना, सिंबल देख रहे हैं, इसको क्या, इस सिंबल को क्या बोलते हैं, एक्सक्लेमेशन मार्क्स बोलते हैं। क्या बोलते हैं, एक्सक्लेमेशन मार्क्स। अब जैसे @ हमको टाइप करना है तो क्या करेंगे, इस शिफ्ट का प्रेस करके रखना है तब तक जब तक कि इसको हम ये टाइप नहीं कर देते हैं। हाँ यहाँ से फॉन्ट चेंज करना पड़ता है हिंदी के लिए। यहाँ से देखिए कुर्तीदेव 11, अब देख रहे हैं कुर्तीदेव 10 और 11 का भी अंतर हम बताएंगे आपको नेक्स्ट वीडियो में। अभी कीबोर्ड का जानकारी दे रहे हैं तो कीबोर्ड का ही जानकारी समझिए, है ना, आप लोगों को जरा आ जाइएगा। तो मेरे समझ से करीब करीब सारा बटन का जानकारी हम दे चुके हैं, है ना। इंटर तो किस काम में आता है, कोई भी पैराग्राफ चेंज करने के लिए आपको इंटर बटन का प्रयोग कर सकते हैं, है ना। मान लिए टाइपिंग कर रहे हैं, टाइपिंग करते करते हमको पैराग्राफ बनाना है ना। जैसे देखिए कर्सर यहाँ है, अब जैसे यहाँ तक है ना, देखिए ये बढ़ रहा है। अब इंटर मारेंगे, या देखिए नीचे आ गया, है ना, वो भी नीचे आ रहा है इसलिए कि उसके आगे है ना। ये देखिए इंटर प्रेस करेंगे इस तरह से नीचे आ जाएगा, ठीक है। बैक स्पेस का प्रयोग कोशिश करेंगे टाइपिंग में आप लोग ना ही करें तो बेहतर होगा आपके लिए। बहुत बकवास बटन है ये टाइपिंग के लिए, इतना समय बर्बाद करता है, बच्चे लोग इसको समझ नहीं पाते हैं। बैक स्पेस के बारे में भी स्पेशल वीडियो डाला हुआ है, इसका भी देख लेंगे, इस वीडियो को भी देख लीजिएगा। वीडियो अगर नहीं समझ में आता है एक बार में, वीडियो बार बार देखिए रिपीट करके, जितने रिपीट करके देखिएगा उतने ढंग से समझिएगा। एरो बटन, ये एरो बटन का भी आपका काम आएगा। देखिए अब जैसे मान लिया नीचे आ गया तो देखिए ये ऊपर ले जाने के लिए, है ना, अप डाउन, ऊपर नीचे, है ना, ये ऊपर नीचे, इससे अप डाउन कर सकते हैं, है ना, दाएं बाएं, है ना, इससे दाएं बाएं। अब मान लिया कोई लेटर मिटाना है आपको, ठीक है, बीच में एक लेटर, ये देखिए, है ना, तो क्या करेंगे, ये इससे है, ठीक है। हाँ तो ये एरो बटन का ये है, आगे पीछे ऊपर रो तो कोई तरह का है, या कोई लेटर काटना है तो इससे भी आपका हो जाएगा। यही सब बातों के साथ आज का वीडियो इतना ही। अब आपसे इजाज़त चाहेंगे। जय हिंद।